खुशी होता है कि मतलब ऐसे इवेंट अटेंड करने को मिलते हैं। कैन आई हैव अ सीट? मैं तो उन लोगों से बात कर रहा हूं। आई एम ऑलमोस्ट लाइक टू हैव एक्चुअली हां लेट्स गो। सो पहले इंट्रोडक्शन से शुरू करता हूं। तो मेरा नाम श्रेय है, मैं हूं पिथौरागढ़ से। कितनों ने सुना है पिथौरागढ़ का नाम? है अच्छा सुना है एक्चुअली। तो मैं पिथौरागढ़ से हूं, मैं रैप करता हूं। तो ज़्यादा कुछ है नहीं, मतलब ऐसे बैक स्टोरी क्यों शुरू करा, क्या शुरू करा, बट ये है कि ट्राई करता हूँ उन चीज़ों पे लिखने का जो मेरे को लगता है कि शायद से सामने आना चाहिए। तो बेसिकली मेरा एक मतलब एक क्वेश्चन है सबसे, ठीक है? कभी सेल्फ डाउट आया है? माइक पास कर लो। हेट आया खुद के लिए? क्या करा? अब तो आ जाएगा। हाँ अब तो क्लियर आ रही है। ब्लैक क्वेश्चन है, अगर तुम्हें आंसर करना है तो प्लीज गो अहेड, नहीं करना है तो ऐसा भी कोई इशू नहीं है। कभी सेल्फ डाउट आया या कुछ आया तो उससे निकलने के लिए लिखा। नाइस। और कुछ? दूसरों के म्यूजिक पर सहारा लिया भाई। एक पॉइंट आता है ना जब तुम्हें सेल्फ डाउट होती है, हेट हो रही होती है खुद से, बट स्टिल लाइफ में ना तुम्हें चीजें करनी होती है बिकॉज लाइफ लाइक रिवर है भाई, रोक नहीं सकते। तो बेसिकली मेरी लाइफ में एक पॉइंट आया था ऐसा जहाँ पे सेल्फ डाउट इतना कॉमन हो गया था ना कि जैसे रोज जिंदगी में रोज के काम होते हैं वैसे खुद को एड करना हो गया था बेसिकली। तो एक लाइन लिखी थी उस टाइम पे, मैं नफरत से वाकिफ हूँ इतना कि खुद ही से खुद का बना था मजाक में। तो यही परफॉर्म करना चाहूँगा सबसे पहले। एंड गाने का नाम है कामयाबी की छाछ में रातों को घूमू आवारा और चमके जो तारा बसाया ही साथ में। हार का अलग ही स्वाद है, काले में नाचू कामयाबी की छाछ में रातों को घूमू आवारा और चमके जो तारा बसाया ही साथ में। बेचा ईमान कुछ चिल्लर पे जेबे टटोले जो कंदक शरीफी में टूटे ख्याल ये बेदर्दी घुट उठ के जीता क्यों रात फकीरी में। इबादत है गहरी बातों से जानोगे कि टूटी नजर भलाई में चीजों को लेना ना हल्के में चल जाता मैं हेल्दी दिया सलाई से। देखे वो कैसे नजारे जो अंदर है शॉर्ट में तकती बस दौलत है दो वक्त की रोटी को चैन ना पीछे जो सपनों के मिली जो मौलत है बिस्मिल जो नाचो तकलीफ में पृथ्वी मेरा वकील है लगे फरिश्ते जो दूर से कैसा दरिंदा वो जानो करीब से। तो नोचे खुद ही को ले खुशी रह बाट तो थोड़े खुद ही को कर हिस्सों की बाट ले कागज पर लिख तो जो कहते तुम जान लो खून से भर तू मैं खाली दवात खुद ही से कब से रहा हूँ मैं भाग डूबा ख्यालों में आती न सांस में नफरत से वाकिफ हूँ इतना कि खुद ही से खुद का बना था मजाक में। हार का अलग ही स्वाद है गालिब मना चुका कामयाबी की छाछ में रातों को घूमू आवारा और चमके जो तारा बसाया ही साथ में। हार का अलग ही स्वाद है गालिब मैं ना चुका कामयाबी की छाछ में रातों को घूमू आवारा और चमके जो तारा बसाया ही साथ में। हाँ बेटा नाचू इशारों पे यूं हाँ बेटा खुद से ही बातें करूं नफरत में बढ़ती तरक्की मुरादें दुआ बन गई नाती क्यों गलती। हाँ बेटा नाचू इशारों पे यूं हाँ बेटा खुद से ही बातें करूं नफरत में बढ़ती तरक्की मुरादें दुआ बन गई नाती क्यों गलती। तकलीफों में खुद को बनाया जनाजों में होने लगा मैं शरीक यारों से दूर जो गालिब तो दवा इस दर्द की क्या दे हकीम तासीर इन हाथों की दिखती जहाँ पे वो हरकत भी लगती हराम है। काफर न ढूंढूं कबीला मैं खुश हूँ अकेला ये कहना आसान है नदारी में बेपरवाह उड़ता जो अब रहा मुझे ना खुद का होश बातें जो कर दूं बगैर तो हैरत में दुनिया ये सोचे हाँ मुझको होश आंखों से ओझल है रोशनी देखू नजारे अब और नहीं शोहरत शोहरत और जिल्ले नापाक को अब मुझे खुदा का खौफ नहीं खौफ है खुद से बेखुदी में आज जो खुद पे ना कर बैठू मैं कोई वार मैं सपनों को जीता हकीकत में चाहे हो बुरे और करते बर्बाद वो खुद ही से कब से रहा हूँ मैं भाग डूबा ख्यालों में आती न सांस में नफरत से वाकिफ हो इतना कि खुद ही से खुद का बना था मजाक में। हार का अलग ही स्वाद है गालिब मैं ना चुका कामयाबी की छाछ में रातों को घूमू आवारा और चमके जो तारा बसाया ही साथ में। हार का अलग ही स्वाद है गालिब मैं ना चुका कामयाबी की छाछ में रातों को घूमू आवारा और चमके जो तारा बसाया ही साथ में। ये गाना मतलब एक बहुत छोटा सा पार्ट है मेरी लाइफ का बेसिकली। ये जब फील हुआ ना कि कभी ना कभी तो आगे बढ़ना ही है तो अपनी चीज़ों से ऊपर निकल के देखना सीखा। तो मेरा एक दोस्त था बचपन से दोस्त था बहुत आराम मतलब
वो मैं इस लेवल के आराम कि उसने मैं नशे साथ शुरू करे, जिंदगी की जितनी बकचोदी होती है ना साथ शुरू करी, मुझे कभी उसकी बैक स्टोरी नहीं बताती, उसको मेरी नहीं बताती, इधर हमारी बातचीत होती है। डोमेस्टिक वायलेंस का नाम तुम सबने सुना होगा, वो भाई 18 की उम्र से मेरे साथ पी रहा है, आज की डेट में वो है लाइक ही डाइड बिकॉज ऑफ एन ओवरडोज। तो उसने एक स्टोरी बताई थी अपनी मुझे अपनी लाइफ की, थोड़ी एक्सप्लिसिट हो सकती है सुनने में तो पहले ही माफी चाहूंगा, बट लाइक ये वो चीज़ है जो शायद से इंडिया के एक हर घर में हो रही है बट बहुत से लोग चुप रहते हैं, तो आई वाज लाइक आई वांट टू शेयर इट विद यू ऑल। सो गो अहेड। व्हाई कैन यू जस्ट लिसन टू व्हाट आई से? आई एम सो सिक ऑफ दैट। या दूर उठा वो रोने लगा आंखें खोल, क्या था दोष? उम्र 12 लगे माँ में खराबी, उम्र 14 लगे बाप है हरामी, उम्र 18 वो बन चुका शराबी, जीने या मरने का होश नहीं जरा भी, उसका हंसना बोलना लगे लोगों को बचकाना, उसे पता मुश्किल है उसका बच पाना, गर्म खून पर दिल उसका सर्द बना, काटे कलाई अब सब उसे नम लगा, आंखें बंद पर वो देखे बीता कल, उसे पता हर घूट में वो बीता कल, कोई दोस्त नहीं तन्हाई खाए रात दिन उसी का फल, आज में भी खुद के वो जीता कल, चीखे चीखे पूरी रात बाल नोचे खुद को, कष्ट बदहवासी और शैतान चढ़े सर फटे नस, फिर अकेलापन वो प्यार मांगे सबसे, फिर याद आए धोखे सोचा सगे मेरे कब थे। या आपसे बहुत शायद से अलग भी हो सकता है, शायद से बहुत ऐसा कुछ अलग भी हो सकता है, बट द होल पॉइंट ऑफ बोथ दीज टू परफॉर्मेंसेस वर, अगर तुम खुद पे डाउट करके बैठो ना तो ब्रिंग योरसेल्फ अप, यू आर द वन यू कैन हेल्प योरसेल्फ। मैं आज इतने पोएट से मिला हूं ना कि आई फील इंस्पायर्ड, लाइक यू लाइक एवरीवन हु इज सिटिंग राइट हियर, जिसने भी अपने चीजें बोली हैं, जो भी उनका जो भी अंदर से आ रहा है बंदों के, ये चीज सेपरेट करती है, पता है? Like you guys have the power to speak for people, to be for people, and to be the people, like the change we all want to. And मेरा ऐसा कुछ भी नहीं है कि like rap के लिए मेरा सब कुछ बात है. Everyone is rapping and all, हर कोई poetry कर रहा है. But all I want from everyone right here कि भाई कल के दिन जब लिखो ना, तो एक बार जब मुड़ के देखो, तो लगे ज़िंदगी में कि हाँ यार, मैं कहीं भी रहूँगा ना, शायद से ये चीज़ थी जो मेरे साथ, क्या पता तुम नहीं तो कोई और तुम्हारी कहानी सुन के बोले मेरी कहानी है, एंड दैट्स दैट्स माय टाइम।